ગણપતિ ઉત્સવ ને હવે થોડા જ દિવસો બાકી છે થોડા સમય માં આખું રાજકોટ શહેર બાપા મોરિયા અને જય ગણેશના નાદથી ગુંજી ઉઠશે પેલા ચાલો જોઈએ કે આ ભવ્ય ઉત્સવ માટે ખાસ કોલકાતાથી આવેલા કારીગરોની અદભુત મહિનાથી કોલકાતાના કારીગરો રાજકોટ આવી રહ્યા છે અને ગણપતિ એટલી સુંદર મૂર્તિઓ તૈયાર કરી રહ્યા છે કે તમે જોઈને જ મંત્ર થઈ જશો આ વખતે મૂર્તિના ભાવમાં કોઈ ખાસ વધારો થયો નથી પરંતુ ગણપતિ મૂર્તિ બનાવવા માટે વપરાતી સામગ્રીના ભાવમાં વધારો થયો ખાસ કરીને મૂર્તિ બનાવવા માટે વપરાતી માટીની અછત સર્જાઈ गणपति तो इस बार मई महीना से काम चालू किया छोटा मूर्ति पहले छोटा मूर्ति का काम चालू किया तो उसके बाद बड़ा मूर्ति का जो ऑर्डर आता है उसका हिसाब से चालू किया लेकिन इस बार गणपति का माहौल इतना खास क्यों नहीं लग रहा है सात मठा मूर्ति चला गया मेला चला गया फिर भी घर का इतना ख़ास नहीं दिखाई दे रहा है अभी तक तो। बढ़ोतरी भाव में बढ़ोतरी अपना मूर्ति में तो बढ़ाया नहीं लेकिन माल में तेल सब में भाव बढ़ गया फिर भी मूर्ति का भाव पहले जैसा ही था ऐसे ही रखा हूँ काम इस साल वो बोल रहा हूँ ना काम तो किया है लेकिन घर ठीक से अभी तक बाजार में नहीं निकला देखता हूँ हर साल जैसा ही काम होता है इतना ही काम रखा है ज़्यादा काम नहीं है क्यों अपना हिसाब रहता है जी इतना ही घर का आता है उसका हिसाब से काम चालू रखता हूँ आप कब राजकोट आ रहे हैं कब आए और कितने टीम है मैं मे महीना से गणपति का काम चालू करता हूँ और अपना पास दस बारह आदमी है कारीगर और हेल्पर मिला के टोटल बारह आदमी है इस बार कौन सा गणपति का ट्रेन देखने मिल रहा है अभी इस बार ज्यादा से ज्यादा त्रिशूल वाला एक खास डिजाइन इस बार निकाला था उसी में सबका असर पड़ रहा है जो त्रिशूल वाला आई चाहिए।